उठना मुश्किल था, लेकिन अभी थोड़ा उठ रहा है। अभी उठ रहा है। नमस्ते। हाँ सर, नमस्ते। कहाँ से आए हैं? हम हैं अरुणाचल ईटानगर से। अरुणाचल ईटानगर से। जी। कितना साल से हैं आप? लगभग ईटानगर में 35 ईयर्स हो गया होगा। तो 35 इयर्स रह के कभी बीच में कमर दर्द हुआ था? ऐसा कुछ नहीं। तो ये जो समस्या लेके आए हैं कितना दिन पुराना है ये बताएं। एक तो 6 महीने पहले आए थे और लगभग 1-1.5 साल से था ये दर्द मेरा, वो तो मेरा ठीक हो गया। फिर दोबारा ये करीब 1 सप्ताह हुआ है। ये नया दर्द? जी, नया दर्द। ठीक है। तो ये दर्द किस कारण से हुआ, कुछ याद है आपको? हाँ, हमको तो थोड़ा महसूस हुआ, कुछ वजन का काम कर दिए थे, कोई कपड़ा वगैरह उठा दिए थे, भारी उठा दिए थे, इसलिए थोड़ा दर्द हुआ। और अभी थोड़ा सा कुछ आया तो थोड़ा रिलीफ मिला। अभी क्या तकलीफ लेकर आए थे? तकलीफ तो वही दर्द के लेके आए थे। कहाँ में दर्द था, थोड़ा बताएंगे? मतलब इस कमर से लेके पूरा ये पैर तक नीचे उस पैर पे ठीक है? ये ठीक है। सिर्फ इसी में लेफ्ट साइड में ठीक है, राइट साइड में ज़्यादा दर्द। तो ये दर्द एक हफ्ता पुराना था? एक। ओके। तो ये दर्द की वजह से आपको क्या, उठाइए पैर को, चेक करता हूँ पहले तो इतना उठना मुश्किल था, लेकिन अभी थोड़ा उठ रहा है। अभी उठ रहा है। सीधा कर दीजिए। पहले उठता था इतना? बस और उठाइए, और उठाइए। अभी उठ रहा है। अभी उठाता है। थोड़ा दर्द है। पहले कितने में आता था दर्द? नहीं पकड़ने से डायरेक्ट इतना उठाना है, मतलब इतना उठाने काफी था पहले। अभी 3-4 दिन के बाद अभी इतना उठ रहा है। इससे ऊपर में दर्द है? हाँ, इससे ऊपर दर्द है। और उठा सकते हैं कुछ नहीं। अब दर्द मतलब रेंज काफी बढ़ गया है। ठीक है। तो पहले से काफी ज्यादा चेंजेस है। और आज का सेशन शुरू करते हैं, आपको दिखाते हैं आज का ट्रीटमेंट। इस बीमारी का ट्रीटमेंट कैसे होता है, बिना दवा, बिना इंजेक्शन के साथ। ठीक है जी। चलिए शुरू। क्लोज। यही वाला पैर है ना? जी। कमर सीधा बिल्कुल। हाँ, कोई तकलीफ? अभी तक तो कोई तकलीफ नहीं। ठीक है, पैर सीधा करके उठाएंगे ऐसे। हाँ। इतना हाँ, मतलब कोई तकलीफ नहीं है उठाने में? तकलीफ नहीं। जो नॉर्मल उठता है नॉर्मल उठ रहा है। वो पैर उठाइए। वो पैर भी नॉर्मली उठ रहा है, तो ये भी नॉर्मली है। अब इससे ज़्यादा अगर खिंचता है तो नॉर्मल भी खिंचता है। हाँ। तो अभी ठीक है? अभी ठीक है। ठीक है। कोई पेन किलर इंजेक्शन तो नहीं लिया ना अभी? कुछ नहीं। श्योर? आराम से पेन कर। किलर तो ऐसे में थोड़ा सा एलर्जी है उससे। वाह, सभी इंसान को, पूरा भारतवासी को अगर पेन किलर से एलर्जी होगा और आइडिया सुधर जाएगा। हाँ, थोड़ा सा पेन किलर बहुत कम नहीं करो।
नहीं खाना है, बर्दाश्त करना है, उसका बिना पेन किलर के अलावा जो सही ट्रीटमेंट है उसको लेना है।